भाई अगर तुम पीसी बिल्ड करने का सोच रहे हो और YouTube पे 100 वीडियोस देख के और भी कंफ्यूज हो गए हो, तो रिलैक्स। ये सीरीज तुम्हारे लिए ही है, क्योंकि यहाँ मैं नेक्स्ट 30 दिन तक रोज एक पीसी बिल्ड दिखाने वाला हूँ। और रैंडम बिल्ड नहीं, हर टाइप के यूजर के लिए, गेमर, एडिटर, स्टूडेंट या सिर्फ नॉर्मल यूज वाले लोग, सबके लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट, मैं सिर्फ स्पेक्स नहीं बताऊंगा, मैं ये भी बताऊंगा कि उस पीसी पे तुम एक्चुअली क्या कर सकते हो, जैसे कौन से गेम्स चलेंगे, कितना एफपीएस मिलेगा, एडिटिंग स्मूथ होगी या लैपटॉप उड़ा देगा सिंपल लैंग्वेज में। तुम्हें एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि कौन सा पीसी तुम्हारे लिए परफेक्ट है। तो अगर तुम भी एक सॉलिड पीसी बिल्ड करना चाहते हो बिना पैसे वेस्ट किए, तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं डे 1 पे।